हे गाइस, मैं हूं द एनलाइडर और आज हमारे पास है एक मॉडर्न फिनिश अलार्म क्लॉक। सो इसको हम पहले अनबॉक्स कर देते हैं विद द स्नैप। सो इट हैज़ बीन अनबॉक्स्ड। सो हम इसमें हमें एक चार्जर, 2 पेपर्स, इंस्ट्रक्शन पेपर्स और वॉच मिलती है। ये एक मोटी सी पिन है जो हमारे नोकिया फोन्स में आया करती थी। ये इसका जो ग्लास है वो एकदम मिरर की तरह आप यूज़ कर सकते हो। और ये वॉच बैटरी से भी ऑपरेट कर सकते हो, 3 सेल्स। और फिर आप चार्जर से भी आप यूज़ कर सकते हो। बेटा यूज़ चार्जर मैं आपको आगे बताऊंगा क्यों। सो नाउ लेट्स रीड इट्स फीचर्स। सो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास है A118 वॉच और ये डेकोरेटिव मिरर फिनिश क्लॉक, स्नूज फंक्शन भी है इसके साथ। और अलार्म वॉल्यूम एडजस्टेबल तो नहीं है, टैब गिवन एज एडजस्टेबल, लेकिन एडजस्टेबल नहीं है। पर इट्स प्रीटी लाउड, धीरे धीरे लाउड होती है, आपको सुनाऊंगा। सो लेट्स इट। ये इसके इंस्ट्रक्शंस है, आप इसको ज़रूर पढ़ना, पर अभी इतना टाइम नहीं है कि इन सबको मैं पढूं। आधे घंटे की वीडियो हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, अभी हमने इसको अनबॉक्स तो कर दिया है। अभी हम इस चार्जर के साथ इसको कनेक्ट करके देखते हैं। आप कोई भी अडाप्टर यूज़ कर सकते हो। मैं ये सैमसंग का पड़ा था, इसको यूज़ कर रहा हूँ। सो लेट्स चेक। और आपको दिखाऊंगा कि इसको कैसे सेट कर सकते हैं, बट will not do it right. We'll do it in a snap. Okay, so we have connected it. Let's on. Okay, setting sound going to be on हो गया। अभी सबसे पहले टाइम सेट करने के लिए लॉन्ग प्रेस ऑन मोड until it starts blinking। उसके बाद टाइम सेट अप से आप ज़्यादा कर सकते हो, डाउन से कम। अब इसको 12 आवर में कन्वर्ट कर सकते हो। 12 आवर कर देता हूँ। सेट कर दिया। अभी अलार्म कैसे सेट करूँ? लॉन्ग प्रेस ऑन अलार्म, set the time मोड के साथ इस तरफ उस तरफ कर सकते हो। और इसमें अलार्म के साथ 48 कर देते हैं, अभी 46 है। ओके, सो ये है अपना स्नूज टाइम। 5 मिनट्स का ही रखते हैं, 60 मिनट्स तक का भी आप रख सकते हो। इसके बाद इसको ऑन कर दो एक क्लिक के साथ। नेक्स्ट टेम्परेचर, इसमें आप कुछ ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ डाउन मार के फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर सकते हो। 79 फ़ारेनहाइट और 26। और अगर आप चाहते हो कि आप टाइम और टेम्परेचर तुम्हें साथ में देखो, देन लॉन्ग प्रेस ऑन मोड, दिस पीप के पास 5 सेकेंड्स टाइम, 5 सेकेंड्स आपको टाइम दिखाएगा और 10 सेकेंड्स आपको 10 सेकेंड्स टाइम दिखाएगा और 5 सेकेंड्स टेम्परेचर। एंड उसके बाद है नाइट मोड, इसको आप मैन्युअली ऑन कर सकते हो। ऑन, इससे क्या होगा कि आपकी जो लाइट आ रही है वो नाइट में जो है कम हो जाती है। ये अलार्म बज रहा है, जैसे जैसे हम इसको छोड़ते हैं, मतलब ऑफ नहीं करते, इट गेट्स स्टार्टिंग, मतलब ज़्यादा होती होती है वॉल्यूम एंड इट गेट्स फास्टर, जैसे कि आप सुन सकते हैं। तो अगर आपको इसे ऑफ करना है तो फिर अलार्म पर क्लिक करो, और अगर स्नूज करना है तो
ये तो स्नूज का ही काम होता है, लाइट के लिए कोई काम नहीं है। लाइट के लिए सिर्फ अप और डाउन ज़्यादा लाइट के लिए। सो आप अभी इसमें ये नाइट मोड के लिए है, आप इसमें इसको सेट कर सकते हो लॉन्ग पर्सन मोड, और इसको आप सेट कर सकते हो। हाँ, अगर इसको आप अभी नॉर्मल टाइम में अगर आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो वापस टेम्परेचर का जो है कैसे बनना है, जैसे कि आप बंद ये तो आपका अलार्म था। अभी नाइट मोड, इसको आप सेट कर सकते हो फ्रॉम 6 PM टू मॉर्निंग 6, ऐसा आप कर सकते हो। आप जो भी टाइम चाहो तब आप कर सकते हो। और ये वॉच जो है बहुत वो आपको दिख रहा ही होगा लेफ्ट। Hey guys, be sure that you have hit the subscribe button and hit the like button and comment what was about your opinion and will you buy it. If any doubts are there about this watch, you can comment. And to all my old subscribers, did you like my name, the new name from the RG Creations to Enlidor? And I also want to say that I am going to change my content type. I'm going to make different types of contents, many, including unboxing will be there, but other content will also come. One is gaming too. There are many contents soon, and I'll be regular. So, if be sure that you share this video to everyone. Thank you. This is the Enlidor signing off.